This is a very beautiful poem by Emily Dickinson. Success is counted sweetest. और इसका जो टाइटल है वो भी यही है, क्योंकि एमिली डिकिंसन अपनी किसी भी पोएम में टाइटल नहीं देती थी और जो पहली लाइन होती थी उसी को टाइटल माना जाता था. सक्सेस इज स्वीट काउंटेड स्वीटेस्ट बाय दोज हु नेवर सक्सीड. टू कॉम्प्रिहेंड अ नेक्टर रिक्वायर्स सोरेस्ट नीड. आई होप यू अंडरस्टूड दीज लाइन्स. इनमें एमिली डिकिंसन कहना चाह रही है कि सक्सेस की असली वैल्यू उन्हीं को पता चलती है जिन्होंने इसको कभी सफलता पाई नहीं है लाइफ में, और सक्सेस की वैल्यू वही समझ सकता है जिन्होंने बार बार फेलियर को देखा हो, क्योंकि जो बहुत आगे बहुत सक्सेस हो गए हैं वो सक्सेस को कभी जान ही नहीं पाएंगे. ठीक है. टू कॉम्प्रिहेंड अ नेक्टर रिक्वायर्स सोरेस्ट नीड. वेरी ब्यूटीफुल लाइन. The next stanza is, no one of all the purple host who took the flag today can tell the definition so clear of victory. अब जिन्होंने विजय की, जो विजय हो गए हैं, जो जीत गए हैं और जिन्होंने जीत का झंडा लहराया है, ठीक है, can tell the definition so clear of victory. तो वो विक्ट्री की, वो जीत की असली डेफिनेशन नहीं बता सकते, बजाय उसके जो हार चुका है युद्ध भूमि में वो बता सकता है. लास्ट पैरा में, लास्ट स्टांजाज में एमिली डिकिंसन कहना चाह रही है, एज ही डिफीटेड डाइंग ऑन हुज फॉरबिडन एयर द डिस्टेंट स्ट्रेन्स ऑफ ट्रायम्फ बर्स्ट एगोनाइज्ड एंड क्लियर. नाउ व्हाट शी वांटेड टू टेल, वो कहना चाह रही है कि जो डिफ़ीट हो गया है, जो हार चुका है और मरता हुआ, मरते मरते हार के मरने जा रहा है, ऑन हुज फॉरबिडन ईयर, और उसके जो कान हैं, द डिस्टेंट स्ट्रेन्स ऑफ ट्रायम्फ, और जो धुन उनको सुनाई दे रही है जीत की, जो जीत चुके हैं उसकी धुन उन्हें सुनाई दे रही है, बर्स्ट एगोनाइज्ड एंड क्लियर. और वो जो धुन है वो उनको परेशान कर रही है, एगोनाइज्ड कर रही है, और बिल्कुल वो धुन उनके कानों में ज़्यादा क्लियर है, ज़्यादा उनको क्लियरली सुनाई दे रही है जीत की धुन, बजाय उनके जो उसको बजा रहे हैं, जो जीत की धुन को बजा रहे हैं, उनसे ज़्यादा क्लियर वो समझ पा रहा है जो कि हारा हुआ, बिल्कुल गिरा हुआ खिलाड़ी है. धन्यवाद.